करने वाले हैं गिफ्ट अनबॉक्सिंग। तो ये गिफ्ट मिला था मम्मी को टीचर्स डे पे। तो अब देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। और ये मम्मी को प्रिंसिपल ने दिया था, जो स्कूल के प्रिंसिपल है। तो गाइस इसमें से देखते हैं इसमें क्या है। तो गाइस इसके अंदर है चॉपर, जिसमें कि वेजिटेबल चॉपर होता है, जैसे कि वेजिटेबल चॉप की जाती है। और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है, ब्रांड भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। वो मैं आपको दिखा देती हूँ कि क्वालिटी कितनी ज़्यादा अच्छी है। इसकी प्लास्टिक भी बहुत अच्छी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। गाइस ये हमें बहुत ज़्यादा पसंद आया, थैंक यू मैम। एंड इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है।